हेलो गाइस, क्या आप बलगमी खांसी में मुब्तला हैं? बलगम आपके सीने में जम गया है, आपकी सांस की नली पर बलगम जम गया है और वो जाने का नाम नहीं लेती। आप बलगम को निकालने की तरह तरह की दवाई इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन फिर भी बलगम नहीं निकल रहा है। पूरी रात खांसी उठती रहती है। आपका राहत व सुकून, आपका आराम, आपकी नींद बर्बाद हो चुकी है। आपके पास सोने वालों का राहत व सुकून, उनकी नींद, उनका आराम भी ख़त्म हो चुका है। अगर ऐसा ही है तो कमरकस का इस्तेमाल करें। कमरकस आम मिलने वाली दवाई है, लेकर के बारीक कर लें। 2 ग्राम सुबह 2 ग्राम शाम इस्तेमाल करें। खांसी ख़त्म, बलगम बाहर।